स्वागत है दोस्तों। आज हम ऐसी प्रचलित दवाई के बारे में बात करेंगे जो कि परचून की दुकान में अधिकांशतः मिलती है, शायद केमिस्ट के यहाँ कम मिलती हो। इसका परिचय हमारे घरों के अंदर दादी नानियाँ ज़रूर जानती हैं, क्योंकि इस मौसम में, सर्दी के मौसम में विशेषकर, जब बच्चों को या बूढ़ों को जब भी खांसी, ज़ुकाम, नज़ला, सिर दर्द, गले में दर्द, खरखराहट रहती है, उसका प्रयोग करती आई हैं। इसका नाम है आम भाषा में सुहागा या बोरेक्स, या इसको केमिकल नाम हम दें तो सोडियम टेट्राबोरेट के नाम से इसको जाना जाता है। इसका प्रयोग मैंने इसलिए बताया कि इस मौसम में खासकर छोटे बच्चे जिनको सर्दी जुकाम होता है, बलगम आता है, उसमें इसका प्रयोग अवश्य ही होता है। ये सुहागा देखने में एक प्रकार से पानी जैसा होता है, पर जब इसको हम तवे पे भून लेते हैं तो ये भूनने के बाद रुई जैसा सफ़ेद हो जाता है, जिसको पीसकर हम पाउडर बना लेते हैं और इसका प्रयोग हम शहद के साथ चाटने के रूप में करते हैं। छोटे बच्चे हैं, उसको भी आप शहद और सुहागा मिलाकर चटवाएंगे तो जल्दी आराम आएगा। ऐसा अपने अनुभव से, या जो हमारे बुज़ुर्ग थे इसका इस्तेमाल करते आए हैं, ऐसा सब कहते हैं और होता भी है। रही बात सुहागा या बोरेक्स, इसका प्रयोग सफाई के लिए भी इस्तेमाल होता है। चाहे वो सफाई इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स की, जैसे आप देखेंगे जो हमारे यहाँ वॉशिंग मशीन है कपड़े धोने के लिए, या हमें रेफ्रिजरेटर है उसको साफ़ करना है, उसमें इसका प्रयोग होता है। रही बात है यदि शरीर में कोई फोड़ा फुंसी का ज़ख्म है, तब भी बोरिक एसिड या बोरेक्स का इस्तेमाल होता है। ये सुहागा यदि बालों में, सिर में फफूंदी का रोग होता है तो भी हम किसी न किसी तेल में इसको मिला के इसका प्रयोग कर सकते हैं। कई लड़कियों को जिनको मासिक धर्म ठीक से नहीं होता, मेंसेस नहीं होते ठीक से, दर्द होता है, वो भी इसका प्रयोग कर सकती हैं। आजकल पीसीओडी जो पॉलीसिस्टिक ओवरी डिजीज़ है, ये भी अब बहुत देखने को मिल रही है, विशेषकर यंग लड़कियों में। तो उसके अंदर भी सुहागे का प्रयोग हम करते आए हैं और इसका रिज़ल्ट मिलता है। ये मैंने विषय आज इसलिए चुना कि इस मौसम में जो ज़्यादातर ज़ुकाम खांसी होता है, विशेषकर बच्चों को इसका प्रयोग करना चाहिए। जो लोग डायबिटीज़ या ब्लड प्रेशर से प्रभावित हैं वो भी इसका प्रयोग कर सकते हैं। इसका ये प्रयोग है कि आप 500 मिलीग्राम प्रतिदिन से ज़्यादा ना लें तो अच्छा होगा, क्योंकि ये गर्म है, खुश्क है और गर्भवती स्त्रियों को इसको नहीं लेना चाहिए। तो आप ये देखें कि घर बैठे हम यदि ज़ुकाम खांसी अभी शुरू हुआ है या थोड़ा तंग कर रहा है तो आप इसको अवश्य लें, ताकि एंटी एलर्जिक्स का प्रयोग कम से कम हो, या एंटीबायोटिक्स जो लेने पड़ते हैं या दर्द निवारक पेन किलर्स हैं उनको भी लेने की, इसको लेने के बाद शायद कम ज़रूरत पड़े, ऐसा अनुभव से मैं आपको कहता हूँ। तो आप इस मौसम में खासकर बच्चों को दिन में 1 या 2 बार, कितना, आधे चम्मच से कम, एक बार आधे चम्मच से कम, दूसरी बार दिन में 2 बार शहद से चटाएं। बच्चे इसको आराम से ले लेते हैं, स्वाद में इसको आसानी से लेने में उनको सुविधा रहती है। जो बड़े हैं वो भी ऐसी करें, आधा चम्मच सुबह शाम, वो 1 चम्मच भी ले सकते हैं, 2-3 दिन तक सुबह शाम लें, ज़्यादा ना लें तो उसकी डोज आगे मात्रा उसकी कम कर दें। तो आप ये जानिए कि जो पुरातन चीज़ है, प्राचीन काल से चली आ रही है, जिसको हमारे नाना नानी सब जानते थे पुराने लोग, जब इसका प्रयोग डॉक्टरों के लिए जाने में असुविधा होती थी, तब से ये इसका प्रयोग हमारे देश में अवश्य होता है, दूरंदेश प्रदेशों में खूब होता है। तो इस पाउडर का इस्तेमाल आप घर बना के इसका प्रयोग कर सकते हैं। आप अपने घर की जो इलाज है ये आराम से हो सकता है। तो आप अवश्य ही सुहागे का प्रयोग करें और लाभ उठाएं। थैंक यू वेरी मच।